क्या तुम तैयार हो टॉर्च? जाओ ले आओ। वो हाँ, अच्छा बच्चा। हैं? कमर कस लो। चलो टॉर्च, कुछ काम करना है। हाय टीम टूलबॉक्स। जायंट बीन पर एक समस्या है। व्हीलीफेंट पागल हो रहा है। वो हर बार की तरह गड्ढा खोद रहा था, लेकिन इस बार वो खोदता ही चला गया और अब वो रुक नहीं पा रहा। टीम टूलबॉक्स, इससे पहले कि व्हीलीफेंट पूरे जायंट बीन को स्विस पनीर में बदल दे, तुम्हें उसे रोकना होगा। अनीमा वॉच तैयार। अनीमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। हाँ चलो चलें। टीम टूलबॉक्स आ रही है। वाव, जरा इसे देखो। हैं? टॉर्च, क्या तुम्हें कोई गंध आ रही है? ओह! वो क्या था? वो! बाल बच गए। ही हा! हैं? कोई बात नहीं दोस्त। एक के लिए सब और सब के लिए एक। हैं? हैं? वो क्या दिमागी कसरत है। हमें इस पर अधिक मदद की जरूरत पड़ेगी। अनीमा वॉच क्रियाशील। अनीमा पॉड जाओ।
हमारे दोस्त मदद के लिए। दोस्त सबसे अच्छी कोशिश करो। हैं? हाँ? स्किपिडू, वो खुद को संभालो। हैं? हैं? ये चलना चाहिए। ध्यान से। आहा, विश्वास नहीं होता। बढ़िया काम। क्या तुम भी वही सोच रहे हो जो मैं सोच रहा हूँ, जॉर्ज? हाँ। हैं? वो टीम टूलबॉक्स मिशन पूरा हुआ। हाँ, आओ जॉर्ज, हमें काम करना है। फ्यू, शुक्रिया दोस्त। चलो जॉर्ज, कुछ काम करना है। अरे सुनो तुम दोनों, मार्टल रॉक में एक समस्या है, जरा देखो। सारांश में ट्रैकोडाइल एक चट्टान के नीचे फंसा हुआ है और शायद उसका एक दांत भी टूट गया है। अनिमा वॉच तैयार। अनिमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो जॉर्ज? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। हाँ, चलो चलें। अरे सुनो, हैं? ऐसा कुछ भी नहीं जो अनिमा टूल ना कर सके। डरने की जरूरत नहीं।
होना चाहिए। उफ। Phew. चलो किसी दोस्त को बुलाएं। अनिमा वॉच क्रियाशील। अनिमा पॉप जाओ। सच में शायद हमने बहुत जल्दबाजी कर दी दोस्त। बच के, मुझे वो दिखाई नहीं दिया। हाँ? बढ़िया। टीम टूलबॉक्स मिशन पूरा हुआ। Oof. Phew. हाँ। टीम टूलबॉक्स कभी नहीं हारती। ओह ओह। चलो टॉर्च, कुछ काम करना है। अनिमा वॉच तैयार।
एनिमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। हाँ चलो चलें। उतरने के लिए तैयार हो जाओ टॉर्च। वो बाल बाल बचे। अरे सुनो, खुद को संभालो। चलो ठीक करें। ऐसा कुछ भी नहीं जो एनिमा टूल ना कर सके। टॉर्च बदमाश कुत्ता। वो मुझे सावधान रहना होगा। नहीं। अब हम क्या करें हम? ठीक है। एनिमा वॉच क्रियाशील। एनिमा पॉग जाओ। कोई है? हमें तुम्हारी मदद चाहिए। चलो उसे बचाते हैं। चिंता मत करो, हम तुम्हारा ध्यान रखेंगे। टीम टूलबॉक्स आ रही है। वाह, ये चलना चाहिए। खुद को संभालो। सबका है। चलो चलो। हिम्मत मत हारो। बढ़िया काम। आज बहुत कारनामे किए।
ओ! टीम टूलबॉक्स, मिशन पूरा हुआ। यही! ओ, जरा धीरे। स्किपिडू। छी, टॉर्च, बदमाश कुत्ता। वो, यू। वो, हो। तैयार दोस्त? यम। ही। जाओ ले आओ। ठीक है। चलो जल्दी चलें। चलो टॉर्च, कुछ काम करना है। हे दोस्तों, थैंक्सगिविंग की शुभकामनाएं। व्हीलीफेंट पाई बनाने के लिए सबसे बेहतरीन कद्दू उठाने की कोशिश कर रहा था। लेकिन इस विशाल कद्दू महाराज को तो देखो, ये तो सबसे शक्तिशाली अनीमाकार के भी बस के बाहर है। बेचारे व्हीलीफेंट का बेलचा टूट गया है और अब वो तुम्हारे मांगे हुए कद्दू के बिना घर नहीं लौटना चाहता। अब व्हीलीफेंट को तुम्हारी मदद की जरूरत है। तुम्हें उसका बेलचा ठीक करके इस विशाल कद्दू को घर लाने का कोई तरीका निकालना होगा। अनीमा वॉच तैयार। अनीमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। हाँ, चलो चलें। उतरने के लिए तैयार हो जाओ टॉर्च। याहू! गाड़ी चलाना मजेदार है। बाप रे, टकराने से बचे। हे मेरे दोस्त, चिंता मत करो। कोई बात नहीं दोस्त। मुझे लगता है अब तुम बेहतर महसूस करोगे। हाँ? जरा ध्यान से। नहीं नहीं नहीं। अच्छा बच्चा, लगता है हमें मदद की जरूरत है ना? अनीमा वॉच क्रियाशील। अनीमा पॉग जाओ।
ये आया हमारा दोस्त मदद के लिए। ही बढ़िया। आओ इस पर जुट जाएं। दोस्त, सबसे अच्छी कोशिश करो। वो तुम ठीक तो हो? वाह, क्या दिमागी कसरत है। जरूरत पड़ने पर हमेशा मदद मांगे। चलो हम ये करके रहेंगे। वो टीम टूलबॉक्स कभी नहीं हारती। ही जो मिलके करे काम वो है दोस्त महान। वो रहा। ये अद्भुत है ना, कितना प्यारा। बस करो जॉर्ज। जॉर्ज, ध्यान से। स्केरी केस पर एक समस्या है। बेहतर होगा तुम जल्दी पहुंचो टीम टूलबॉक्स। आओ जॉर्ज, हमें काम करना है। हेलो टीम टूलबॉक्स। स्केरी केव पर एक आपातकालीन स्थिति है। क्रिस्टी को दीवार की ऊंचाई पर एक सुनहरा 4 पत्तों वाला तिपतिया घास का पत्ता दिखा और वह उसे पाने के लिए उसकी ओर लपका। उसे उस पत्ते को पाने की इतनी जबरदस्त इच्छा है कि उसके पीछे वह खुद को भी खतरे में डाल रहा है। वह अपनी मंजिल के एकदम करीब था, लेकिन उसके वजन से दीवार टूटने लगी और क्रिस्टी चट्टान के एक ढीले टुकड़े से लटक गया है। क्रिस्टी को एक दर्दनाक गिरावट से बचाने के लिए तुम्हें तेजी बरतनी होगी। जितनी जल्दी हो सके वहां पहुंचो। अनीमा वॉच तैयार। अनीमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो जॉर्ज? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। हाँ चलो चलें। उतरने के लिए उत्सुक। इस बार हम क्या खोज पाएंगे? अरे ये तो अटक गया है। मदद रास्ते में है। मैं उस तक कैसे पहुंचूं? मेरे पास एक योजना है।
हाँ। हम ये कर सकते हैं दोस्त। शायद हमने बहुत जल्दबाजी कर दी दोस्त। हमें इस पर अधिक मदद की जरूरत पड़ेगी। मेरे ख्याल से ये बहुत अच्छा विचार है जॉनी। डंप ट्रक्स को मदद के लिए बुलाएं। वो हमेशा से कितना बलशाली और बहादुर रहा है। अनिमा वॉच क्रियाशील। अनिमा पॉग जाओ। कृपया वहाँ मेरी मदद करो। चलो इस अनिमा कार को बचाएं। हैं? चलो हम ये करके रहेंगे। ठीक है। चलो ध्यान केंद्रित रखो। हाँ, ये सुरक्षित है। जितना जल्दी उतना बेहतर। मुझे बुरी भावना आ रही है। वाओ, हैं? बहुत बढ़िया टीम टूलबॉक्स। टीम वर्क ने हमें खूब बचाया और थोड़ी बहुत अच्छी किस्मत होने में कोई बुराई नहीं है। वो चलो शुरू करें। चलो देखते हैं। अच्छा बच्चा, क्या तुमने वो सुना? हैं? बहुत बढ़िया, बढ़िया। अब ये मजेदार है। हो ही नहीं सकता। ए चुआवा। आज बहुत कारनामे किए। तुम्हें नहीं लगता टॉर्च? बढ़िया काम। टीम वर्क हमेशा के लिए। तैयार दोस्त? हैं? मैं खुशी से हिल रहा हूँ। शायद ये इतना उपयोगी नहीं है। लगता है वो यहाँ हो रहा है। हैं? कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? सोचने का वक्त नहीं। चलो चलो टॉर्च, कुछ काम करना है। हेलो टीम टूलबॉक्स।
मार्टल रॉक पर एक आपातकालीन स्थिति है। डंप ट्रक्स कुछ चट्टानें तोड़ रहा था जब वो मुश्किल में आ गया। वो चलते चलते दलदल में घुस गया, लेकिन वो बहुत भारी है और जल्दी धंस रहा है। अगर तुम जल्दी कुछ नहीं करोगे तो वो पूरा दलदल में धंस जाएगा। हम चाहते हैं तुम उसे ढूंढो और उसे वहाँ से निकालने का कोई रास्ता निकालो, और जल्दी। अनीमा वॉच तैयार। अनीमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। हाँ, चलो चलें। यहाँ उतरते हैं टॉर्च। यहाँ पर क्या हुआ? हियू। वो हैं? मेरे औजार और मूंछों के साथ कुछ भी असंभव नहीं। ठीक कहा टॉर्च। ये काम करना चाहिए। अरे ये तो अटक गया। वो मैं यहाँ फंस गया हूँ। हमें इस पर अधिक मदद की जरूरत पड़ेगी। चलो किसी दोस्त को बुलाएं। अनीमा वॉच क्रियाशील। अनीमा पॉग जाओ। जरूरत पड़ने पर हमेशा मदद मांगे। अपनी शक्ति इस्तेमाल करो। हैं? समस्या सुलझाने के लिए कोई और तरीका ढूंढना पड़ेगा। तुम कर सकते हो। ये काम
काम करना चाहिए। बढ़िया काम। वाह! शुक्रिया दोस्त। चलो शुरू करें। आज बहुत कारनामे किए, तुम्हें नहीं लगता टॉर्च? टॉर्च बदमाश। अब ये मजेदार है, जो मिल के करे काम वो है दोस्त महान।